Hello guys, I am speaking from Manish Borders Academy and today I am ready with a very famous poem and the title of this poem is Our Cashew in a Tree. It was written by Toru Dutt and it is a lesson number 5 which belongs to class 12th MP Board English medium. Now first of all have a look at the glossary. Cashew in a tree, an oak-like tree in Australia which is also called बाटर वृक्ष. सो भारत में बाटर वृक्ष को कैशू इन अ ट्री कहा जाता है और ये एक विशाल ट्री होता है. पाइथन अ कोबरा, एक जहरीला लंबा सांप, इसको पाइथन कहते हैं. रगेड, रफ एंड ओल्ड, पुराना और घिसा हुआ, खुरदरा, उसको रगेड कहते हैं. स्कार्स मीन्स वूंड्स होता है, घाव. बाउंड मीन्स राउंडेड, गोल गोल. गैलेंटली मीन्स ब्रेवली, बहादुरी से. जायंट मीन्स विशाल, बिग, ह्यूज, वास्ट. क्लस्टर मीन्स बंच ऑफ फ्लावर्स, फूलों का जो गुच्छा होता है उसको क्लस्टर कहा गया है यहाँ पे. रिपोज मीन्स रेस्ट, आराम करना. बबून अ शॉर्ट टेल्ड मंकी, छोटी पूंछ वाला बंदर, उसको बबून कहा गया है. होर मीन्स ओल्ड एंड ग्रे, पुराना, बूढ़ा जिसे हम कह सकते हैं कमजोर. ब्लेंट मीन्स मिंगल्ड, गुथा हुआ. शिंगल्स, पेबल्स, कंकड़ पत्थर. ट्रांस अ स्टेट ऑफ मैजिक स्पेल, मंत्रमुग्ध कर देने वाला दृश्य. इनर विजन मीन्स मेमोरी, याद. हैप्पी प्राइम, चाइल्डहुड, बचपन. नेटिव क्लाइम, इंडियन लैंड, भारत देश. ब्लेस्ड स्लीप मीन्स डेथ, मृत्यु. बोरोडेल, इसका जो मतलब होता है दैट इज वैली इन साउथ ऑफ इंग्लैंड, इसको बोरोडेल कहा गया है. और यहाँ के जो एक विशेषता है कि यहाँ के पेड़ जो हैं वो बहुत सालों तक जीवित रहते हैं. रिहर्स मीन्स नरेट, यहाँ पे वर्णन करना. नाउ आई विल एक्सप्लेन the first stanza both in English and Hindi. Like a huge python winding round and round. तो कवित्री यहाँ कहती है कि जो उसका जो पेड़ है वो एक ह्यूज पाइथन, कोबरा की तरह है. वाइंडिंग राउंड एंड राउंड, विच इज गोइंग अप राउंड एंड राउंड. द रगेड ट्रंक इंडेंटेड डीप विथ स्कार्स, एंड जो पेड़ की छाल है द ट्रंक एंड विच आर इंडेंटेड डीप विथ स्कार्स, पेड़ की जो छाल है उस पे घाव हैं, बहुत सारे घाव दिख रहे हैं कवित्री को. अप टू इट्स वेरी समिट नियर द स्टार्स, और इसकी जो ऊंचाई है पेड़ की वो बहुत ज्यादा है. इट्स वेरी टॉल ट्री, यू नो. व्हेन यू आर अंडर अ ट्री यू कैन नॉट गेस अबाउट द हाइट ऑफ द ट्री. अ क्रीपर क्लाइम्स इन हुज embraces bound, और जितने भी रेंगने वाले जीव हैं वो सब इस पर रेंगते हैं और एक ब्रांचेस से दूसरे ब्रांचेस की ओर वो रेंगते रहते हैं, चलते रहते हैं. नो अदर ट्री कुड लिव बट गैलेंटली, एंड द पोएटस सेज दैट हर ट्री इज लिविंग गैलेंटली, ब्रेवली. द जायंट wears द scarf and flowers are hung. और ये जो ट्री है कैशू इन अ ट्री कवित्री का, ये एक डिग्निफाइड पेड़ है और इसमें फूलों के गुच्छे लटके हुए हैं. इन क्रिम्सन क्लस्टर्स ऑल द बो अमंग, जितनी भी शाखाएं हैं सब में फूलों के गुच्छे नजर आते हैं. वेयर ऑन ऑल डे आर गैदर्ड बर्ड एंड बी, एंड होल डे birds and bee are busy in their work. Birds are making nests and bees are making honey, and they are busy in their honey hive. And oft at nights the garden overflows. और रात्रि के समय क्या होता है कि पेड़ से जो फूल है वो झरझर करके गिरते हैं. And it makes bed of roses with one sweet song that seems to have no close. और जब चिड़िया पेड़ पर गाना शुरू करती है सुबह से
तो उसका कोई अंत नहीं होता, वो गाती ही रहती है। संग डार्कलिंग फ्रॉम अवर ट्री वाइल मैन रिपोज। और शाम के समय जब शाम होती है तो जो थके हारे लोग हैं वो पेड़ के नीचे आके आराम करते हैं। द टायर्ड पीपल कम एंड दे टेक रेस्ट, दे रिपोज एंड दे गेट रिलैक्स्ड। In the second stanza, the poetess says, "When my first casement is wide open thrown," जब वो सुबह उठती है पोइटस और खिड़की खोलती है, "At dawn my eyes delighted on it rest," so उसकी आंखें जो होती हैं वो पेड़ पर टिक जाती है। Sometimes and most in winter on its crest, एंड कवित्री कहती है कि जाड़ों के समय में उसकी आंखें जो हैं पेड़ के टॉप पर, क्रेस्ट पर, एपेक्स पर टिक जाती हैं। Why? A grey baboon sits statue like alone. एक बंदर जो है वहां पे स्टैच्यू की तरह बैठा रहता है। Watching the sunrise while on lower boughs, एंड सूर्योदय के समय वो ये नज़ारा देखती है और उसके जो बच्चे हैं बंदर के, वो नीचे की जो शाखाएं हैं, his puny offsprings leap about and play, वो शैतानियां करते हैं, वो उछल कूद करते हैं। And far and near कोकिलास hail the day, और जो कोकिला है वो क्या करती है, दिन का अपने गीत से स्वागत करती है। And to their pastures wend our sleepy cows, और जो फूल जो गिरते हैं पेड़ के उन पर गाय सो जाती हैं। सुबह होती हैं तो जो गाय हैं उनको उठने में दिक्कत होती है क्योंकि उनको बड़ा आराम मिलता है वहाँ सोने में। एंड इन द शैडो ऑन द ब्रॉड टैंक कास्ट, और यहाँ पे कवित्री कहती है कि दैट द शैडो ऑफ हर ट्री इज वेरी बिग, बहुत बड़ी छाया उसकी पेड़ की पड़ती है। बाय दैट होल ट्री, इट्स हर ओल्ड ट्री, सो ब्यूटीफुल एंड वास्ट, ये बहुत विशाल है, बहुत बड़ा है और इसकी बहुत बड़ी छाया पड़ती है। द वाटर लिलीज स्प्रिंग लाइक स्नो इज इन मास्ट, और ये जो वाटर लिलीज है ये क्या करते हैं, ये जब ओस की बूंदें इन पर पड़ती हैं तो ये मोती की तरह चमकते हैं। अब हम आपको बताते हैं इसका जो थर्ड स्टैंजा है, बट नॉट बिकॉज ऑफ इट्स मैग्निफिसेंस। कवित्री कहती है कि ये पेड़ उसके करीब नहीं है क्योंकि ये सुंदर है। डियर इज द कैशुएना ट्री टू माई सोल, बीनीथ इट वी हैव प्लेड दो ईयर्स में रोल। कवित्री कहती है कि ये पेड़ इसलिए करीब नहीं है क्योंकि ये बहुत विशाल है, ये बहुत सुंदर है। इसके नीचे कवित्री अपने भाई बहनों के साथ खेली है। वहां पे जब वो छोटे थे तो पेड़ के नीचे खेलते थे, हालांकि वो सारे साल जो हैं वो ईयर्स हैं दैट हैव गॉन अवे, दैट हैव रोल्ड अवे। ओ स्वीट कंपेनियंस लव्ड विथ लव इज इंटेंस, और वो अपने कजन्स को, अपने भाई बहनों को याद करती है। फॉर योर सेक्स शैल द ट्री बी एवर डियर, एंड शी सेज दैट द ट्री विल एवर बी डियर टू हर। She will like the tree forever. Blent with your images, it shall arise. And कवित्री जब वो पेड़ को देखती है तो उनकी जो आकृतियां हैं भाई बहनों की उसके सामने आ जाती हैं। In memory till the hot tears blind mine eyes, और कवित्री की आंखें भर आती हैं। She remembers her cousins and she misses them a lot. And whenever she sees that beautiful casuarina tree, her inner vision starts to remember them. What is that dirge like murmur that I hear? And कवित्री यहाँ पे कहती है कि पेड़ भी उसके साथ रोता है, पश्चाताप करता है, उनको याद करता है, और कवित्री पेड़ का ये रोना, ये पश्चाताप सुनती है। Like the sea breaking on a shingle beach, जैसे समुद्र की लहरें चट्टानों से टकरा के जो आवाज करती हैं, इस प्रकार से कवित्री जो है वो इस दुख का एहसास करती है। इट इज द ट्रीज लैमेंट
an airy speech. And कवित्री कहती है कि ये ट्री का पश्चाताप है, उसका शोकाकुल गीत है और वो इमोशनली बहुत अटैच्ड है. Casuarina tree is quite attached to the poetess and poetess is also quite attached to the Casuarina tree. That happily to the unknown land may reach. और वो जहां भी जाती है वो इस प्रकार का रुदन पेड़ का सुनती है. अब in this stanza, unknown yet well known to the eye of faith, एंड कवित्री कहती है कि यदि वो किसी को ये बताएगी कि उसका पेड़ भी रोता है या उससे वो बहुत प्रेम करता है तो किसी को विश्वास होगा, किसी को विश्वास नहीं होगा. लेकिन कवित्री को पूरा विश्वास है कि उसका पेड़ उसे बहुत पसंद करता है और पुराने दिन को याद करता है. आई हैव हर्ड दैट वेल फार फार अवे. कवित्री कहती है जहां भी वो जाती है पेड़ का रुदन सुनती है. इन डिस्टेंट लैंड्स बाय मैनी अ शेल्टर्ड बे. और वो खूबसूरत समुद्र के किनारे जहाँ पे वो खड़ी होती है वहाँ भी उसे उसकी रुदन सुनाई देती है. When slumbered in his cave the water wrath. एंड समुद्र के सामने जब ऊंची ऊंची लहरें उठती हैं, समुद्र के देवता का वो दर्शन करती है, वहाँ भी she remembers her Casuarina tree and the waves gently kissed the classic shore. एंड वहाँ पे जो समुद्री लहरें हैं वो समुद्र के किनारे को टच करती हैं. और फ्रांस और इटली beneath the moon. वो सुंदर दृश्य का वर्णन कर रही है. एंड द साइट इज फ्रॉम either from France or Italy. And beautiful moon, beautiful sea, waves are rising, but she is missing her Casuarina tree. When earth lay tranced in a dreamless swoon, and she gets mesmerized by the beauty of nature, but she misses her Casuarina tree. And every time the music rose before, and जब भी कोई संगीत बजता है, mine inner vision rose a form sublime. जब भी कोई म्यूजिक बजता है तो उसे अपने पेड़ की बहुत याद आती है, वो अपने पेड़ को मिस करती है. Thy form, O tree, as in my happy prime. और वो अपने बचपन वाले पेड़ को याद करती है जो अभी भी उतना ही विशाल, उतना ही खूबसूरत और उतना ही अच्छा है. I saw thee in my own loved native clime. और वह अपने सपनों में भी अपने पेड़ को देखती है और अपने देश में वो पाती है कि उसका पेड़ उसका इंतजार कर रहा होगा. Therefore I fain would consecrate a lay. अब कवित्री ये निर्णय लेती है कि वो अपने पेड़ के लिए कुछ लिखेगी. She would like to compose something to the tree. In the honor of the tree, she would like to write some poems or few lines. Unto thy honor, tree beloved of those. क्यों लिखेगी? क्योंकि वो ना सिर्फ उसको प्रिय है बल्कि उनको भी प्रिय है. किनको प्रिय है? जो उसके कजन्स थे, जो उसके भाई बहन थे. Who now in blessed sleep for a repose. लेकिन अब वो इस दुनिया में नहीं रहे और आराम कर रहे हैं, स्वर्ग में हैं, आराम कर रहे हैं. So she would like to write few lines about this beautiful tree. Dearer than life to me, alas were they. And यहाँ पे कवित्री याद करती है कि उसके जो भाई बहन थे वो अपने जीवन से भी ज़्यादा उन्हें प्रेम करती थी, लेकिन क्योंकि अब उनकी मृत्यु हो चुकी है and she is not able to find them. Mayst thou be numbered when my days are done. And कवित्री अब सोचती है कि वो भी उसके दिन भी ज़्यादा नहीं है और एक न एक दिन उसे भी मृत्यु को प्राप्त होना है. With deathless trees like those in Borrowdale. लेकिन वो सोचती है कि उसका जो पेड़ है बारोडेल के पेड़ों की तरह बहुत सालों तक जीवित रहे. Under whose awful branches lingered pale. And बारोडेल के पेड़ जो हैं बहुत सालों तक जीवित रहते हैं, उनकी बड़ी बड़ी शाखाएं होती हैं. Fear trembling hope and death the skeleton. लेकिन वो सहम जाती है, डर जाती है सच्चाई जानकर कि जो डेथ है,
that is true. And the truth is that everybody will have to die. And time the shadow and though weak the verse. लेकिन वो ये सोचती है कि मृत्यु को सभी प्राप्त कर सकते हैं, मृत्यु सभी को प्राप्त कर सकती है, लेकिन वो जो है कुछ पेड़ के लिए लिखकर ऐसा जाना चाहती है जिससे कि उसका पेड़ अमर हो जाए. That would die beauty fain, ओ फेन रेहर्स. और दिन ब दिन उसका पेड़ कमज़ोर होता जाएगा और वो भी एक दिन नष्ट हो जाएगा. May love defend thee from oblivion's curse. लेकिन वो चाहती है कि उसके प्रेम में इतनी शक्ति हो कि मृत्यु के पाश से, from the oblivion's curse, मृत्यु का जो श्राप है उससे उसका पेड़ बच जाए. So she believes in the power of love. Some important phrases of the poem. The giant wears the scarf. The huge tree maintains its glory and dignity. यहाँ पे कवि बताती है कि जो उसका जो विशाल पेड़ है कैशोरिया ट्री, वो अपनी डिग्निटी और ग्लोरी को मेंटेन करता है. Dirge like murmur, soft elegiac tone of a tree. और पेड़ भी रोता है, पेड़ भी सिसकता है. Earth lay tranced in a dreamless swoon, the earth in the state of a magic spell. यहाँ खूबसूरत वो दृश्य की बात कर रही है, mesmerizing दृश्य जो वो देखती है फ्रांस और इटली में. Oblivion's curse, curse of death, मृत्यु का श्राप. The skeleton, death represented by the skeleton. और मृत्यु के लिए यहाँ पे द स्केलेटन का यूज किया गया है. एरी स्पीच, और इंस्पायरिंग मॉर्निंग सॉन्ग. एंड पेड़ जो है शोक के गीत गाता है. एरी स्पीच. वाटर रैथ, सी गॉड, यहाँ समुद्र के देवता की बात कवित्री करती है. अ फॉर्म ऑफ सबलाइम नोबल इमेज ऑफ ए ट्री. एंड जो पेड़ की सुंदर छवि है जो वो रोज देखती है. एंड शी फील्स ब्यूटिफुल अबाउट इट. Consecrate a lay, compose a sacred verse in the honor of a tree. और वो कुछ पेड़ के लिए कुछ कविता लिखना चाहती है. So I would like to say that Toru Dutt, she was a very young poetess, and unfortunately at her very young age she died, but she wrote a beautiful poem, and our Casuarina tree she wrote, and it has become immortal, and the guys are reading, and we are coming to know how beautiful her Casuarina tree was, and how beautiful the sentiments and emotions of the poetess. Thanks for watching. Please like, subscribe and share. Take care. Bye bye.